हेलो गाइस, वेलकम बैक इन अवर चैनल। सो गाइस, आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करते जाइएगा गाइस। जी हाँ, सो गाइस, आज की जो हमारी वीडियो है वो है फ़ैन वॉइसिंग, यानी कि जिसका फ़ैन वगैरह शोर करता है, आवाज़ करता है, जो नेट कनेक्ट होने पे आवाज़ करता है, यानी कि लोड लेने पे आवाज़ करता है। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखें, स्टार्ट किया। इसमें मसला ये है कि इसका नेट कनेक्ट करता हूँ तो इसके अंदर जो है ना आवाज़ फ़ैन की जो है बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती है। जी हाँ गाइस, ये मैंने नेट कनेक्ट किया। सो गाइस, हियर इट। सो गाइस, ये जो आवाज़ मोटरसाइकिल स्टार्ट होने की नहीं है, ये आवाज़ इसके फ़ैन की है। जी हाँ बिल्कुल गाइस, ये इसके फ़ैन की है। सो गाइस, चलते हैं वीडियो की तरफ, इसको सॉल्व करते हैं। गाइस, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं वीडियो। लैपटॉप को ओपन कर लेते हैं गाइस। सोनी वायो लैपटॉप है फ़िलहाल, जिसको मैं आपको प्रैक्टिस करके दिखाने लगा हूँ। तो गाइस, सोनी वायो के जो लैपटॉप है उसके ऊपर आपको एक मालूमात दे दूँ गाइस। जो इसके स्क्रूज़ हैं वो आपने संभाल के रखने हैं, क्योंकि जो इसके स्क्रूज़ हैं वो आपको बहुत ही मुश्किल से मिलेंगे अगर घूमोगे, या तो आपको प्रॉपर जो है वो फिटिंग नहीं होगी आपकी, आपको आधे पेच लगाने पड़ेंगे। इसलिए इसके जो पेचेज़ हैं वो आपने पूरे संभाल के रखने हैं गाइस। इसको खोल लेते हैं, बहुत ही ध्यान से खोलिएगा। ये इसका फ़ैन है गाइस, प्रॉपर तरीके से चल रहा है, लेकिन फिर भी इसको खोल के चेक करते हैं इसके अंदर मसला क्या आ रहा है, ताकि आपको इसी चीज़ के ऊपर गाइडेंस दे सकें। ये इसकी प्रोसेसर स्लॉट है, इसको सही तरह से ओपन कर लेंगे। इसके नीचे जो इसकी ग्राफिक्स चिप है, अब इसके फ़ैन को उठा के इसके फ़ैन को हम देखते हैं। देखिए, फ़ैन सही तरह से रोटेट कर रहा है गाइस, लेकिन फिर भी जब इसके ऊपर नेट वगैरह हम चलाते हैं तो इसके ऊपर मसला आता है। वो क्यों? ये है सवाल, वो क्यों। सो गाइस, इसका जो ये फ़ैन है, ये आपने ऊपर से आराम से कुछ उतार लेना है। वो देख रहे हैं मैंने राइट साइड पे रखा है, तो इसका फ़ैन आपने ऊपर से उतार लेना है। तो ये है इसकी गाइस मोटर, आप देख रहे हैं, ये इलेक्ट्रिक मोटर जिसके ऊपर फ़ैन चलता है। ये इसके ऊपर आप बारीक सा सुराख देख रहे होंगे गाइस, सेंटर में, मिड में, ठीक है। हम अभी करने क्या लगे हैं, हम एक कागज़ का पेपर का जो है वो पीस करके, बारीक सा पीस करके हम इसके अंदर पुट करेंगे, ताकि फ़ैन की जो सरफेस है, असल में फ़ैन जो है जब स्पीड में चलता है तो बैलेंस आउट कर देता है, राइट लेफ़्ट जो है वो रोटेट करता है, जिसकी वजह से ही फ़ैन नॉइज़ करता है। तो गाइज़, हम जो है इसके अंदर इसको लगाने लगे हैं, इसके सेंटर में डालने लगे हैं किसी बारीक चीज़ से जिसका साइज़ सुराख जितना हो, उससे आप बिल्कुल इसको नीचे की तरफ बिठा लें, ताकि बिल्कुल नीचे प्रेस कर दीजिएगा। सिर्फ हमें मिनिमम कोई सेंटीमीटर, कुछ मिनी सा फासला चाहिए हमें, ज़्यादा नहीं, इसलिए थोड़ा बारीक कागज़ लेके इसके अंदर डालिएगा। सो गाइज़, इसको जो है अच्छी तरह नीचे जो है वो आप पुशिंग कर दीजिएगा, ताकि जो है फ़ैन को भी इसके ऊपर लगा के आप थोड़ा सा हार्ड तरीके से पुश कर दीजिएगा, कि सिर्फ जो कागज़ या टिश्यू पेपर डालेगा, कागज़ जो है वो सही तरह जाके अंदर प्रेस नहीं होगा, टिश्यू पेपर प्रेस हो जाएगा गाइस। सो कागज़ वगैरह डालेंगे तो वो प्रेस नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि कागज़ जो है वो उसका हार्ड होता है थोड़ा। तो गाइस, इसी तरह इसके ऊपर लगा के फ़ैन को अपनी तरफ से घुमा के चेक करना, फ़ैन सही तरह रोटेट कर रहा है। तो उसके बाद जो है हम इसके ऊपर फिट करेंगे इसको, ठीक है। फिट करके हमने अभी इसको थोड़ा ऊंचा किया, इसको चेक करेंगे कि ये जो है लग तो नहीं रहा केसिंग से। गाइस, ये जो है केसिंग से लग रहा है, ठीक है। इसको फिर प्रेस करके चेक करते हैं, अभी भी ये केसिंग से लग रहा है। सो गाइस, इसका जो हल है वो ये है, अब हम जो है इसके जहाँ पे पेच लगते हैं उनको थोड़ा नीचे की तरफ मोड़ेंगे, ताकि ये केस फ़ैन की जो प्लास्टिक की केसिंग है उससे ये थोड़ा, इसका जो लोहे की जो ये ऊपर वाली केसिंग है, ये थोड़ी ऊपर की तरफ उड़ जाए, ताकि नीचे जो है स्पेस मिले फ़ैन को मूव करने की। तो हम पेच वाली जो फिटिंग वाली जगह है उसको थोड़ा थोड़ा नीचे की तरफ बेंड कर देंगे, ताकि जो है वो फ़ैन को थोड़ी स्पेस मिल जाए। तो इसको थोड़ा सा बेंड करके अब हम इसके ऊपर फ़ैन लगाएंगे इसका। फिर इसको चेक करेंगे फ़ैन लगाने के बाद प्रॉपर तरीके से कि ये कोई मसला तो नहीं कर रहा। तो गाइस, फिर भी थोड़ी स्पेस है। अब हम क्या करेंगे, वायर कटर पकड़ के तो हम ऊपर की तरफ प्रेस कीजिएगा, देखिएगा कि फ़ैन के जो नीचे वो विंग्स हैं, पर हैं, उसके ऊपर डैमेज ना हो, ठीक है गाइस। आपने पूरा जो है वायर कटर अंदर की तरफ डाल के इसको ऊपर की तरफ पुश करना है। देख रहे होंगे वो हल्का हल्का सा उठ रहा है, ठीक है गाइस। तो इस तरह से जो है आपने इसको उठा देना है, देख रहे होंगे प्रॉपर शेप बन रही है गाइस। इसी तरह से वायर कटर को इसके अंदर लगा के थोड़ा ऊपर की तरफ पुश कर लेना। जी हाँ गाइस, अब आप देख रहे हैं प्रॉपर तरीके से फिट हो चुका है गाइस। ये काम आपने फ़ैन को फिट करने के बाद करना है, ठीक है, पहले नहीं करना, क्योंकि उसके
पहले आप करेंगे तो उसकी जो पसली है वो साइडों से टेढ़ी हो जाएगी। इसकी जो प्लेट है, ठीक है, सिल्वर की बहुत ही हल्की सी मीडियम सी प्लेट है। सो गाइस अब इसको हम फिट करते हैं। इसके ऊपर फिटिंग भी आपने बहुत एहतियात से करनी है गाइस। जो पेज जहाँ के हैं, ख़ास तौर पे जो आपके प्रोसेसर के और वीजीए चिप के साउथ ब्रिज के जो आपके पेजेस हैं वो आपने वही लगाने हैं जो आपने उतारे हैं गाइस। यहाँ अगर आप कोई और फिटिंग करके लगाना चाहेंगे तो उसके और सिंकर के नीचे स्पेस रह जाएगी, जिसकी वजह से इस लैपटॉप में हीटअप प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएंगे गाइस। तो इस चीज़ का जो है वो बहुत ही ख्याल रखिएगा सोनी वायो के पेजेस का। तो क्योंकि आपको मैं जो इस वक्त बता रहा हूँ उसमें आपको इन्फॉर्मेशन ये भी दे रहा हूँ ताकि आपको, अगर कोई बंदा सोनी मेरी वीडियो देख के सोनी का लैपटॉप कर रहा है तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि उसके जो पेजेस स्क्रूज हैं वो संभाल के रखे, जो जिसके पेजेस जहाँ पे लगे हैं वो एहतियात से वहीं से उतारे और वहीं पे लगाए। जी हाँ गाइस, इसको प्रॉपर तरीके से अब हम फिट कर लेंगे। उसके बाद जो है हम इसको चला के भी दिखाएंगे कि जो हमने इसके ऊपर वर्किंग किया आया वो प्रॉपर है कि नहीं। सो गाइस वीडियो पूरी देखिएगा और इसको देख के चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जी हाँ गाइस, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जी हाँ, मैंने इसके ऊपर नेट कनेक्ट कर लिया गाइस। सो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चल रहा है, कोई मसला नहीं है। हर एक चीज़ ओके है। ये मैं वाईफाई कनेक्ट करने लगा हूँ इसके अंदर, तो वाईफाई कनेक्ट करके अब इसको चलाएंगे, चेक करेंगे। तो गाइस ये प्रॉपर 100% ओके है लैपटॉप, ठीक है गाइस। इसके अंदर किसी भी तरह से कोई मसला नहीं है गाइस, ठीक है। तो जाने से पहले चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी करते जाइएगा गाइस, और वीडियो को शेयर कीजिएगा, ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और हमारा जो चैनल है उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ गाइस।